हेलो एवरीवन। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चों में सुनने की क्षमता जांचने के लिए कौन से अलग अलग प्रकार के टेस्ट किए जाते हैं। जैसा कि हम जानते हैं, टेस्ट दो प्रकार के होते हैं। एक होता है ऑब्जेक्टिव टेस्ट और दूसरा होता है सब्जेक्टिव टेस्ट। बच्चों में टेस्ट का चुनाव उनके एज के अकॉर्डिंग किया जाता है। सब्जेक्टिव टेस्ट्स डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, जैसे कि बिहेवियरल ऑब्जर्वेशनल ऑडियोमेट्री, जिसे हम BOAB कहते हैं। ये जन्म से लेके 6 महीने तक की उम्र के बच्चों में किया जाता है। दूसरा सब्जेक्टिव टेस्ट है VRA, जिसे हम विजुअल रीइंफोर्समेंट ऑडियोमेट्री भी कहते हैं। ये 6 महीने से लेके 2 साल तक के उम्र के बच्चों में किया जाता है। अगला टेस्ट है प्ले ऑडियोमेट्री, जो 2 साल से लेके लगभग 5 से 6 साल तक के उम्र के बच्चों में किया जाता है। 6 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों में हम प्योर टोन ऑडियोमेट्री कर सकते हैं। अब बात करते हैं ऑब्जेक्टिव टेस्ट्स की। ऑब्जेक्टिव टेस्ट में मैं पहला टेस्ट आपको बताना चाहती हूँ OAE, जिसकी फुल फॉर्म है ऑटो एकॉस्टिक एमिशन। इसमें हम आउटर हेयर सेल्स की फंक्शनिंग को चेक करते हैं। दूसरा ऑब्जेक्टिव टेस्ट है ABR, जिसमें हम थ्रेशोल्ड एस्टिमेशन एंड साइट ऑफ लीजन पता करते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव टेस्ट है ASSR, जिसे हम ऑडिटरी स्टेडी स्टेट रिस्पॉन्स भी बोलते हैं। इससे हम अलग अलग फ्रिक्वेंसीज पे थ्रेशोल्ड्स पता करते हैं। और भी कुछ ऑब्जेक्टिव टेस्ट हैं, जैसे कि इलेक्ट्रोकोग्राफी, MLR, कॉर्टिकल ऑडिटरी इवोक्ड पोटेंशियल, जिससे हम ऑडिटरी पाथवे के अलग अलग स्ट्रक्चर्स की फंक्शनिंग को इवेल्युएट करते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव टेस्ट है इमिटेंस ऑडियोमेट्री, जिसमें हम मिडल ईयर की फंक्शनिंग को इवेल्युएट करते हैं। मैं आशा करती हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से आपको बच्चों में किए जाने वाले सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव टेस्ट की जानकारी मिली होगी। धन्यवाद।